हैमस्टर कॉम्बैट का डेली साइफर कोड क्लेम करने के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखेंगे। सबसे पहले आप लोगों ने अर्न पे आके अपने डेली रिवार्ड क्लेम कर लेने हैं। डेली रिवार्ड क्लेम करने के बाद दोबारा आप लोगों ने एक्सचेंज पे आना है। एक्सचेंज पे आने के बाद आप लोगों ने सबसे पहले डेली साइफर पे क्लिक करना है और डेली साइफर पे आने के बाद डब्ल्यू को डालने के लिए आपको ऊपर वर्ड नज़र आ रहे होंगे, ये आप लोगों ने डाल देने। इसके बाद एच है दूसरा लफ्ज़ और तीसरा लफ्ज़ जो है हमारा वो है ए और चौथा लफ्ज़ हमारा एल है और एल के बाद हमारा जो आखिरी लफ्ज़ है वो है ई। तो इन सब के जो कोड हैं वो आप लोगों को एनिमेशन में नज़र आ रहे होंगे, ये आप लोग देख के आप लोग लगा सकते हैं।